अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियां आ गई हैं और इन सर्दियों में हम कैसे कफ कोल्ड मतलब नज़ला खांसी ज़ुकाम से बच सकते हैं, आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी और कुछ बहुत ही अहम मेडिसिन्स और टिप्स भी बताऊंगी। मैं डॉक्टर सादिया, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, सर्दियों में तकरीबन सभी को कफ कोल्ड की शिकायत होती है। ख़ास तौर पर कम इम्यूनिटी वाले अफराद और बच्चे इसका ज़्यादातर शिकार होते हैं। बास टाइम बच्चों में मामूली सी सर्दी खांसी शुरू होती है और बढ़ते बढ़ते निमोनिया में तब्दील हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत सी मुश्किलात और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इन सब से बचने के लिए कुछ टिप्स ये हैं। हमें सबसे पहले गर्म ऊनी कपड़े पहनने चाहिए। सुबह उठने के बाद नीम गर्म पानी ज़रूर पिएं, जिससे हमारा गला साफ़ हो जाएगा और जिससे हमें थोड़ी हरारत आ जाएगी और हमारा पेट भी अच्छे से साफ़ हो जाएगा। सारा दिन ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की कोशिश करें और कोशिश करें कि पानी ठंडा हरगिज़ ना हो, नीम गर्म या गुनगुना सा हो। अपने और अपने बच्चों के हाथ धोते रहें और सफाई का ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। तो दोस्तों, ये तो थी कुछ टिप्स कफ एंड कोल्ड से बचने के लिए, लेकिन अब हम चलते हैं प्रिवेंशन मेडिसिन की तरफ। होम्योपैथी की वो मेडिसिन जो सर्दी खांसी से बचा सकती हैं और आपकी इम्यूनिटी को बहुत अच्छे से बूस्ट कर सकती हैं। वैसे तो वो बहुत सी हैं, पर मैं यहाँ पर सिर्फ 2 का जिक्र करूँगी। वो मेडिसिन हैं इचिनेशिया और इन्फ्लूजिनम। इचिनेशिया को हम मदर टेंचर में यूज़ करेंगे और इन्फ्लूजिनम को हम 200 में यूज़ करेंगे। मौसम में तब्दीली के साथ ही इचिनेशिया मदर टेंचर को हमें सुबह और शाम को 10-10 ड्रॉप्स नीम गर्म पानी में डाल के इस्तेमाल करना चाहिए, जबकि इन्फ्लूजिनम 200 को हमें हफ्ते में सिर्फ एक ही दफ़ा इस्तेमाल करना है। ये तो वो मेडिसिन थी जो कि आपको सर्दी खांसी से बचने के लिए इस्तेमाल करनी थी। अब हम बात करते हैं उन मेडिसिन की जो अगर आपको सर्दी खांसी हो गई है तो आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। अगर एकदम से सर्दी हो जाए, नाक बहने लग जाए, सर में दर्द हो, जिस्म में दर्द हो और बुखार भी महसूस हो, तो चाहिए कि एकोनाइट 30, फेरमफास 30 और आर्सेनिक एल्बम 30 ये इस्तेमाल करें। एक एक ड्रॉप बच्चों को नीम गर्म पानी में दिन में 3 से 4 दफ़ा दें और अगर बड़े हों तो उनको 2-2 ड्रॉप दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल करवाएं। अगर नाक बहने के साथ साथ छींक भी आए तो काली बीज 30 और एलियम सिपा 30 ये दोनों मेडिसिन इस्तेमाल करवाएं। एक एक ड्रॉप्स बच्चों के लिए और 2-2 ड्रॉप्स बड़ों के लिए दिन में 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल कीजिए। अगर सर्दी के साथ साथ खांसी भी स्टार्ट हो जाए और अगर खांसी में बाज़ दफ़ा बच्चे ऐसा होता है कि जैसे उनको उल्टी आने को होती है, अगर ऐसी कंडीशन हो तो आपको चाहिए कि इपीकॉक 30 और ब्रायूनिया 30 दिन में 3 दफ़ा बड़ों के लिए 2-2 ड्रॉप्स और बच्चों के लिए 1-1 ड्रॉप्स इस्तेमाल करें। अगर बच्चों के सीने में गड़गड़ाहट सी महसूस हो, आवाज़ें आएँ, तो उसके लिए एंटिमटार्ट 30 इस्तेमाल करें। और अगर बच्चों के ऐसे जैसे सीटी बज रही है और सांस लेने में बहुत तकलीफ़ हो रही है तो उसके लिए स्पंजिया 30 बेहतरीन मेडिसिन है। तो दोस्तों, ये थी कुछ बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे से रहें, बिल्कुल बीमार ना पड़े और मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।